बुधवार को दोपहर में अचानक से हुए काले बादल जमकर बरसे। करीब 1 घंटे की तेज बारिश ने जहां लोगों को उमस भरी गर्मी से निजात दिलाई, तो वहीं शहर के निचले हिस्सों में जल जमाव की समस्या उत्पन्न हो गई। इस जोरदार बारिश ने क्या आम क्या खास किसी में फर्क नहीं किया, सबको भिगोया और डुबोया। बारिश की वजह से शहर में तो जगह जगह जल जमाव हुआ ही, कलेक्ट्रेट में पुलिस कमिश्नर कार्यालय में भी काफ़ी जल जमाव हो गया। इससे लोगों को पानी के बीच पैंट को मोड़कर आते जाते देखा गया। आमतौर पर पुलिस ऑफिस में सैकड़ों पुलिसकर्मी और फरियादी आते हैं। भारी बारिश की वजह से घंटों लोग इसमें फंसे रहे।